तितलियां प्रकृति के कलाकारों की तरह हैं। वे अपने पैरों से स्वाद चखते हैं और इंसानों की तुलना में अधिक रंग देख सकते हैं। रंगीन दुनिया के बारे में बात करें। आपका शरीर एक सुपर हीरो जैसा है। इसमें लगभग 60,000 मील लंबी रक्त वाहिकाएं हैं, जो पृथ्वी के चारों ओर 2 बार से अधिक लपेटने के लिए पर्याप्त है। पौधे जादुई हैं। वे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और हमें ऑक्सीजन देते हैं, जिस हवा में हम सांस लेते हैं। इसलिए किसी पौधे को धन्यवाद कहना हमेशा एक अच्छा विचार है। अगली बार जब आप छींकें तो यह